Hi friends, I am Mohammad Sadeh Hori, the biology instructor, and today we are going to start the topic in that the lab activities there, the lesson name is nutrition. So here in the nutrition you have seen different topics, for example photosynthesis, autotrophs, heterotrophs. So while you are studying about photosynthesis, you need to know there are some experiments which will be very helpful for us to understand the photosynthesis process. So for example, here light is necessary for photosynthesis, we have to see. Carbon dioxide is essential for photosynthesis, we have to see that experiment also. So before that, first we should know what is photosynthesis. So photosynthesis, it is a process in which the sunlight will be taken as an energy source for the green plants. So in the green plants, if you see, there are so many green leaves. So in that leaf, if you see the uppermost layer, that leaf will be very broad, so that the sunlight should be going very far and the sunlight should be trapped by that chlorophyll area of the leaf. So here, you know that without carbon dioxide, the plant will not survive. So according to that, we are seeing this activity, which is also known as Mohl's half-leaf experiment. So by the name only you can easily understand, half leaf, here we are using only half part of the leaf. So whenever if you are doing the experiment, you should remember the five headings. Number one, aim, yani hamara maqsad kya hai, why we are doing experiment. Number two, apparatus, to apparatus bolo, materials required bolo, ek hi baat, yani kya kya saman, kya kya materials apne istemal mein aa rahe. Number three, procedure, स्टेप बाई स्टेप, क्या एक के बाद एक प्रोसीजर अपने को फॉलो करना है. देन नंबर फोर, ऑब्जर्वेशन, बाई प्लानिंग ऑल दिस थिंग्स व्हाट यू विल ऑब्जर्व, ये पूरा कर देने के बाद आप क्या महसूस कर रहे, देखना. देन नेक्स्ट लास्ट हेडिंग इज रिजल्ट, क्या नतीजे पे पहुंचे. मगर ये मोल्स हाफ लीफ एक्सपेरिमेंट में और एक चीज आपको एक एक्स्ट्रा ये याद रखना है, प्रिकॉशंस. तो पहले हम देखेंगे हमारा मकसद क्या है, एम. तो हमारा एम है, जैसा कि अगर बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन अगर आपको पूछ रहा तो कई बार पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूं. फॉर एग्जाम्पल, ही विल गिव दिस डायग्राम एंड ही विल आस्क सम क्वेश्चंस, सो अकॉर्डिंग टू दैट क्वेश्चंस ओनली वी हैव टू आंसर इट. सो वी विल सी ऑल दैट इन डिटेल. तो क्वेश्चन ऐसा पूछ सकता, व्हाट मटेरियल्स आर रिक्वायर्ड टू प्रूव दैट कार्बन डाइऑक्साइड इज नेसेसरी फॉर फोटोसिंथेसिस, what procedure we need to follow, क्या तरीका हमको अपनाना चाहिए, what do you understand by this experiment. यानी ये क्वेश्चन में तीन हिस्से आ जा रहे हैं आपको, materials required मतलब apparatus, then procedure step by step, then understand आप क्या समझे मतलब आप क्या observe करें. तो एक बिल्कुल सिंपल रहता, क्वेश्चन में से ही हमको कॉपी करना रहता, टू प्रूव दैट, हमको साबित करना है कि कार्बन डाइऑक्साइड इज नेसेसरी फॉर फोटोसिंथेसिस by Mohl's half leaf experiment. यानी हम आपको साबित करना है कि Mohl's half leaf experiment की मदद से बगैर कार्बन डाइऑक्साइड के फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकता प्लांट, स्टार्च नहीं बना सकता. तो अब मटेरियल्स रिक्वायर्ड बोलो, अपैरेटस बोलो, एक ही बात है, डोंट गेट कंफ्यूज. सो इन दैट वी आर टेकिंग वाइड माउथ बॉटल, यानी बड़े मुंह वाला, थोड़ा चौड़ा मुंह है ना उसका, नॉट ए नैरो बॉटल, नैरो माउथ बॉटल, वाइड माउथ बॉटल. Then after that, we are taking potassium hydroxide, KOH, K potassium, OH hydroxide solution. Then after that, split cork, means we are taking the cork, यानि क्या के अंदर जो बोल रहे हैं, उसमें बीच में को ऐसा अपन कट बना रहे हैं, ताकि वो कट की मदद से लीफ को आपको हाफ इनसाइड हाफ आउटसाइड रखना है, तो स्प्लिटेड कॉर्क ले रहे हैं. Then iodine solution, whenever if you are hearing this word iodine solution, you should remember that iodine solution is used to test the presence of starch. Yani iodine solution ek aisa formula hai, samjho wo starch hai kya nahi malum karne ka formula usme hai. To iodine solution ki khasiyat kya hai, jaisa ki isse pehle ke experiments mein aap already reader mein padh chuke, jaisa presence of starch in leaf. तो जैसा ही आप आयोडीन सॉल्यूशन के कुछ ड्रॉप्स डालेंगे लीफ पे, वो ब्लू ब्लैक कलर चेंज होता. इफ दैट लीफ इज गेटिंग चेंज्ड इनटू ब्लू ब्लैक कलर,
definitely the starch has been formed. So that's why we are taking the iodine solution to know the presence of starch. Then these starch plant, this is also very important, you should remember that these starch plant means we are taking a potted plant and keeping that potted plant in darkness for 1 week. तो एक हफ्ते तक अंधेरे में रख रहे हैं, बगैर सनलाइट के, बगैर उसके, बगैर पानी के, अपन अंधेरे में रख रहे हैं, तो उसको बोल रहे हैं डी स्टार्च प्लांट। तो वैसा प्लांट ले रहता हूँ, नॉर्मल प्लांट में ले रहता हूँ। नाउ यू गॉट द मटेरियल पॉइंट्स ऑफ मटेरियल रिक्वायर्ड एज वेल एज द एम। नाउ वी आर गोइंग टू सी व्हाट विल बी द प्रोसीजर, व्हाट आर द स्टेप बाय स्टेप थिंग्स व्हिच वी हैव टू फॉलो फॉर द होल साफरीफ एक्सपेरिमेंट। नाउ अरेंज द अपैरेटस एज शोन इन द फिगर। सो हियर we are seeing by this diagram we can easily understand how the procedure is going to follow. So take a wide mouth of transparent water. We are taking one bottle, the mouth should be very wide. Now after that what we are doing, put potassium hydroxide solution in the bottle. So approximately 5 to 10 ml of KL solution we are taking in this bottle. Okay, got it? Now potassium hydroxide, why sir? The question will arise in our mind, why we are taking KL solution? दूसरा क्यों ले रहे सर? वो ही स्टेप ले रहे। Reason, potassium hydroxide absorbs carbon dioxide in the water. तो जितना भी अंदर अगर मिसाल के तौर पे कुछ carbon dioxide का हिस्सा है गया, तो ये KL solution उसको absorb कर लेता, जज्ब कर लेता। जैसा सूखी जमीन में अगर आप पानी डालें तो कैसा absorb होता? वैसे जितना भी अंदर का carbon dioxide है वो KL solution absorb करेगा। बाहर कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा मगर बॉटल के अंदर केवल सॉल्यूशन कार्बन डाइऑक्साइड को नहीं रखेगा सर। नाउ इन दैट स्प्लिटेड कॉर्क इन द माउथ ऑफ द बॉटल, तो एक कैप जो उसको लपन लगा रहे उसमें बीच में कट बनाना है, वो कट बनने वाला कैप अपन जैसे उसको लगा दे वाइड माउथ बॉटल। सो जस्ट नाउ यू हैव सीन हाउ वी हैव अप्लाइड ए स्प्लिटेड कॉर्क ऑन दैट वाइड माउथ बॉटल। So from that splitted cork, we are inserting one half of the leaf. And one more thing you have to remember in this activity and in this diagram, the leaves should be narrow. Okay? So that narrow leaves will be inserted into the water. If you are taking a wide leaves, that leaf will be not inserted through this water. तो इसलिए आपको जहन में रखना पड़ेगा कि जो भी ये लीव्स यहाँ पर ले रहे पॉटेड प्लांट के, वो नैरो लंबे और पतले रहना है, लॉन्ग एंड नैरो लीव्स। चलिए सर, अब उसकी मदद से वो डी स्टार्च प्लांट का पत्ता अपन क्या करें, स्प्लिटेड कॉर्क की मदद से समझे आप, इन टू द ट्रांसपेरेंट बॉटल कंटेनिंग पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, हाफ लीव शुड बी इनसाइड, हाफ लीव शुड बी आउटसाइड। ओके, लीव द प्लांट इन सनलाइट। नाउ after doing all this thing, after applying all the planning on this experiment, you have to keep in mind that the support should be there for the bottle, so that the bottle should not be fall into the ground. तो गिरना नहीं, क्योंकि अपन थोड़ा सा उसको support दे रहे हैं। अब ये पूरे setup को बगैर disturb करें 3 to 4 hours you should keep this whole apparatus or whole setup for 3 to 4 hours in sunlight. Before starting this activity, what we have done, we have taken this plant as a de-starch plant. तो activity शुरू होने से पहले अपन क्या करें, इसको de-starch करें, 1 week तक अंधेरे में रखें। मगर जब ये पूरा setup तैयार हो गया, अब क्या करना है, अब ये setup को 3 to 4 hours sunlight में रखना है। Now, after a few hours, कुछ घंटे के बाद, test this leaf and other leaf of this plant for starch. So just now I have mentioned that with the help of iodine solution we are testing the leaf for starch, yani iodine solution chote se bowl yani kathore mein leke usme pura iodine solution dalne ke baad ye jo leaf hai hum usko detach karke bottle se bahar nikal ke uske andar dal ke check karna hai. Okay nazar, to jaisa ki abhi hum dekhe कि इसको सपोर्ट के लिए हम क्या कर रहे हैं, लकड़ी का टुकड़ा या एक ईंट ब्रिक वी आर यूजिंग ताकि वो हैंग होके गिरना नहीं। अब जब ये पूरा जो सेटअप तैयार हो गया, आप 3 to 4 hours रख दिए, नाउ वी हैव टू डिटैच द लीफ एंड वी शुड टेक दैट लीफ आउट ऑफ द वाटर, देन वी हैव टू कीप आयोडीन सॉल्यूशन इन वन बाउल एंड दैट लीफ शुड बी टेस्ट इन द आयोडीन सॉल्यूशन फॉर द प्रेजेंस ऑफ स्टार्च। सो
व्हाट यू विल ऑब्जर्व, यानी जब पत्ते को आप डुबा के आयोडीन सॉल्यूशन में बाहर निकालेंगे क्या आएगा, ऑब्जर्वेशन। द पार्ट ऑफ द लीफ आउटसाइड द वाटर टर्न्स ब्लू ब्लैक कलर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर डायग्राम में, जो भी हिस्सा बॉटल के बाहर में था वो ब्लू ब्लैक कलर में चेंज हो गया। Why sir? Because that part formed starch. So due to the presence of starch, that part is converting into blue black color. Means here photosynthesis process हुआ वहाँ पर। मगर सर, the remaining part which is inside the bottle. अब जो हिस्सा पत्ते का अंदर था, the part of the leaf inside the bottle does not turn blue black color. उसमें कोई ऐसे चेंजेस नहीं आएंगे, जो कलर था वही रहेगा। सो कई सर, बिकॉज दिस पार्ट डज नॉट गेट कार्बन डाइऑक्साइड एज इट इज अब्सॉर्ब्ड बाय केओएस सॉल्यूशन। तो उसको सनलाइट बराबर मिली, पानी भी बराबर मिला, ग्रीन कलर का भी था, मगर एक चीज नहीं मिली, वो था कार्बन डाइऑक्साइड। इसलिए हमें फोटोसिंथेसिस नहीं कर सका। बाहर का हिस्सा स्टार्च इसलिए बनाया, उसको सनलाइट भी मिली, कार्बन डाइऑक्साइड भी मिला, ग्रीन कलर था, पानी, हर चीज मिली उसको। तो यहाँ पर सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड नहीं मिलने की वजह से उन्हें ब्लू ब्लैक कलर चेंज नहीं हुआ। तो अगर कार्बन डाइऑक्साइड उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता था तो पूरा ही ब्लू ब्लैक कलर में चेंज होना था, या नहीं तो पूरा जैसो जैसे का वैसे चले जाना। मगर जिस हिस्से में कार्बन डाइऑक्साइड मिला वही हिस्सा ब्लू ब्लैक कलर चेंज हुआ। मतलब हम कंफर्म बोल सकते हैं, हम ये नतीजे पे पहुंच रहे हैं। क्या नतीजे पे? दिस एक्सपेरिमेंट क्लियरली प्रूव्स दैट, समझे आप, कोई शक शुबा की बात नहीं है, कोई डाउट नहीं है कि कार्बन डाइऑक्साइड वाकई में बहुत जरूरी है फोटोसिंथेसिस के लिए। बट वन मोर थिंग यू शुड रिमेंबर, प्रिकॉशन। पहला प्रिकॉशन, ये जो लीफ है बॉटल के अपन अंदर डाल रहे हैं, दैट लीफ शुड नॉट टच द KOH सॉल्यूशन, थोड़ा ऐसा गैप रहना उसमें। नंबर टू, द स्प्लिट कॉर्क मस्ट बी एयर टाइट, यानी इसको अच्छा फिक्स लगाना पड़ा। अगर ये फिक्स नहीं रहा तो फिर बाहर का कार्बन डाइऑक्साइड अंदर आ जाता, फिर आपके एक्सपेरिमेंट में गड़बड़ी हो जाती। तो इसलिए उसको अच्छा एयर टाइट, थोड़ा अतराफ उसके वैजलिन या ग्रीस लगा के हम उसको एयर टाइट रख रहे। इस वजह से ये प्रिकॉशन आपको मेंटेन करना है, ठीक। ओके स्टूडेंट, गॉट द पॉइंट। सो टुडे वी हैव कंप्लीटेड द एक्टिविटी मोल सैंपलिंग एक्सपेरिमेंट। सो इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी इन द कमेंट्स एंड subscribe our channel and like our videos. Okay, thank you students.